हेलो फ्रेंड, जय श्री राम। आप लोग देख पा रहे होंगे ये होंडा का लीवो बाइक है, जिसका मैं क्लच प्लेटें ख़राब होने के कारण स्टिक क्लच प्लेटें डाल रहा हूं। और आपको दिखाई पड़ रहा होगा ये जो गियर है, अगर इस थोड़ी गाड़ी पुरानी हो जाती तो इस गियर से थोड़ा साउंड आने लगता है। तो इसमें आप एक काम कर सकते हैं, इस गियर को निकालें और दोनों साइड से देख लें बराबर है। तो इस गियर को आप लोग उल्टा करके लगा दें, क्योंकि उल्टा करके लगाने से साउंड स्मूथ हो जाएगी और गाड़ी में अच्छा परफॉर्मेंस करेगी। और इसका रबड़ ज़रूर चेक कर लें, क्योंकि इसका रबड़ मैंने चेक किया, ये ख़राब है, बहुत हिल रहा है। मैं इसका रबड़ भी चेंज करूँगा और इसकी आपको हब और सेंटर की दिखा रहा हूँ। वो इसका हब और सेंटर दोनों ख़त्म हो चुके हैं, क्लच प्लेटें भी ख़त्म हो चुकी हैं। तो मैं इसका फ़िलहाल क्लच प्लेट डालूँगा और रबड़ को चेंज करा के तो इसको कंप्लीट करूँगा। तो ठीक था फ्रेंड, यही दिखाना था कि अगर ये पुरानी गाड़ी हो आपके पास आए तो इसको ज़रूर एक बार पलट दें, क्योंकि पलटने के बाद गाड़ी का साउंड अच्छा निकलने लगेगा। गियर लगाने के बाद जो आवाज़ें आती है वो आवाज़ें नहीं आएंगी। तो ठीक है फ्रेंड, चलते हैं। धन्यवाद। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अच्छा लगे तो लाइक कर दें।